ये गाड़ी हमारे पास आई है हेडलाइट रिस्टोर के लिए एंड बेसिक स्पा के लिए। तो बेसिकली ये हेडलाइट का आप कंडीशन देख ही सकते हैं, काफ़ी पीलापन है हेडलाइट पे। और नेचुरली इसको रिस्टोर करने के लिए हम लोग 4 to 5 स्टेप पे सैंडिंग करेंगे। डिफरेंट डिफरेंट ग्रिड से सैंडिंग करने के बाद वो एज़ पर डिपेंड करता है कैसा कैसा हेडलाइट का कंडीशन है, उसी हिसाब से फिर हम लोग सैंडिंग करते थे। इसमें फाइव डिफरेंट ग्रिड से हम लोगों ने सैंडिंग किया है। और सैंडिंग करने के बाद फिर उसके बाद इसके ऊपर कंपाउंडिंग होता है। कंपाउंडिंग के बाद रिज़ल्ट काफ़ी क्वाइट गुड है, तो आप देख सकते हैं रिज़ल्ट इज़ क्वाइट गुड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।